आई हेलो, मेरा नाम है जोविता। आज के इस वीडियो में बात करने वाला है साउंड इफेक्ट को कैसा एडिट किया जाता है। इस वीडियो में एक वीडियो प्ले करने वाला एक साउंड इफेक्ट रेसो। आई हेलो, मेरा नाम है जोविता। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं 30 FPS को 60 FPS कैसा कर सकते हैं, वन एंड शॉर्ट साउंड इफेक्ट। देख सकते हो वो आज के इस वीडियो में ही जानने वाले हैं कैसा एडिट किया जाता है साउंड इफेक्ट को। इस साउंड इफेक्ट का सभी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन एडिटिंग करते सभी देख लो यार। देख लेने के साथ ही आप एडिटिंग शो एंड कर सकते हो। कैसा एडिटिंग किया जाता है आज की इस वीडियो में ही जानने वाला है। चलिए शुरू करें। दोस्तों एग्जाम्पल के लिए ऐसे बता दे रहा हूँ। अब देखो साउंड इफेक्ट ये नहीं जैसा ही प्ले वैसा। दोस्तों आप एक साउंड इफेक्ट ऐड कर लिया हूँ, इसे एडजस्टमेंट कर लेके इतना रख देना चाहिए। आपको कहाँ पे साउंड आ जा रहा है वहाँ पे किच रखना चाहिए। रुको, बीट्स देख सकते हो, यहाँ पर एक बीट है, यहाँ से यहाँ तक हाई बीट यहाँ पर है, यहाँ पर ही रख देना चाहिए। उसके बाद प्ले करता हूँ एक बार, देखो देख सकते हो इस तरह एक फोटो है। यहाँ पे एक की पॉइंट वीडियो को भी सेम टू सेम ऐसे ही करना चाहिए। यहाँ पे एक की पॉइंट जूमिंग, उसके बाद यहाँ पे एक की पॉइंट, उसके बाद यहाँ पे एक की पॉइंट नॉर्मल। ओके, यहाँ पे एक साउंड इफेक्ट यूज करना चाहता हूँ। देख सकते हो इसी साउंड इफेक्ट को मैं इंपुट कर ले रहा हूँ। इंपुट कर लेने के साथ की पॉइंट कहाँ पर है वहां पे यहाँ तक रख देना, देख सकते हो। और एक की पॉइंट करें यहाँ पे एक रख देना चाहिए। देखो देख सकते हो कितनी मस्ती से बन गया। ऐसी तरीका से कर सकते हो। आज की इस वीडियो में इतना ही। लाइक एंड शेयर, सब्सक्राइब। जय हिंद।